ओ वाह, चलो आज हम चलते हैं रिक्शे में, देखते हैं। वाह चलो। ओह वाह, ये देखो कितने प्यारे प्यारे मार्क्स हैं हमारे। वाह। ओहो, चलो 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 आगे चलते हैं भाई, देखते हैं आगे क्या है। चलो चलो। ओहो, ये क्या। ओ नो, यहाँ पे तो एक सांप ने ओहो बेबी की मम्मा को पकड़ा हुआ है। ओहो, लगता है बेबी का ये खून, बेबी की मम्मा का खून पी जाएगा सारा सांप। ओहो भाई, ये क्या। ओ नो, यहाँ पे तो एक बंदर है। इसने बंदर ने सांप, सांप ने बंदर को पकड़ा हुआ। ये देखो भाई, बहुत बड़ा असदा है भाई, ये देखो। और ये ओहो बेबी की मम्मा। ओहो, बेबी की मम्मा को दर्द हो रहा हो। बेबियाँ कहाँ है भाई, देखते हैं आगे, बेबियाँ ढूंढते हैं। चलो, बेबी कहाँ है। ओहो ओहो, ये क्या, बेबी को तो ट्रक में बंद किया हुआ है। ओहो ओ भाई, ये देखो, ये रहा चोर। ओहो, ट्रक में बेबी को लेके जा रहा है। ओहो, गोरीले भी लटके हुए हैं। ओहो, ऐसा नहीं हो कहीं गोरीले खा जाए बेबी को। ये देखो, दो दो। ओहो भाई, खतरनाक है। ये देखो, बेबियाँ रो रही हैं। ओहो, यहाँ से देखो भाई, बेबियाँ ये देखो ट्रक में हैं बंद। ओ जंगल में तो यहाँ पे एक चीता खड़ा हुआ है भाई। ओहो, और क्या खतरा लग रहा है यहाँ पे। और डॉगी भी हैगा। ओ यहाँ पे बहुत सारे हैं जानवर, ये देखो भाई जंगल में। ओ भाई, ये देखो यहाँ पे तो जुराफ पकड़ा हुआ है बग ने। ओहो, वो यहाँ पे एक लड़के को डायनासोर पकड़ा हुआ है। ये देखो भाई, खून पी रहा है इसका। ओहो भाई, यहाँ पे ये देखो हमारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। ये देखो, यहाँ पे हमारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। चलो भाई, अब हमारे को स्पाइडरमैन को बुलाना होगा। चलो जल्दी से स्पाइडरमैन को बुला के लाते हैं। ओ हुल्क, क्या कर रहे हो तुम, सो रहे हो हैं। चलो स्पाइडरमैन, तुम चलो, बचाना है हमारे को बेबी को। चलो। ओ सबसे पहले यहाँ पे इसको बचाते हैं। ओहो हल्क, तुम इसको मारो, बग को मारो। ओ सारे जानवरों को भगाओ यहाँ से। चलो, लड़के को बचा लिया हमने। ये भाई, ओ यहाँ पे शेर खड़ा हुआ है, शेर को मारो। ओ भाई, सबको मारो यहाँ पे। ये देखो, ये सबको मार दिया। ये देखो, ओहो भाई, ये तो दूर दूर ऊपर चढ़ रहे हैं भाई बेबी की गाड़ी पे। ओहो, बेबी को किडनैप करके ले जा रहा है ये। ओहो, ये देखो, भाग रहा है भाग रहा है, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, भाग रहा है भाई, भाग रहा है, ये भाग रहा है। ये देखो, ओहो बेबी को लेके भाग रहा है। पकड़ो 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 स्पाइडरमैन। चलो हुल्क पकड़ो। ओ हुल्क, सबसे पहले मारो इसको। यहाँ से इनको गोरीले को गिराओ। ओ यहाँ से गोरीले को फेंको भाई, लड़ो इनसे, गोरीले से लड़ाई होगी। ओ दोनों आ गए। ओ हो भाई, ओ हल्के ऊपर चढ़ गए दोनों। काट रहे हैं। ओ हो, हल्क, हल्क की हेल्प करने के लिए स्पाइडरमैन आएगा। मैं आ गया तुम्हारी मदद करने आज। ओह थैंक यू स्पाइडर, थैंक यू, तुमने मेरी जान बचाई, थैंक यू। अब मैं छोड़ूंगा इनको, देखो तुम। ओ पटक दिया इनको। चलो फटाफट, हमें बेबी की जान, बेबी की मम्मा को बचाना है। चलो। ओ भाई, रास्ते में सांप, सांप को मारो। सबको फेंक दिया यहाँ पे। ओहो, बेबी की मम्मा को सांप, ये पकड़ो सांप को आज। ओ सांप इतना बड़ा। ओहो भाई, चलो चलो, बचा लिया हमने। ओ चोर को पकड़ो, ये रहा चोर। ओ ये पकड़ा गया चोर, चोर को हमने पकड़ लिया। ये हमारी बेबी को किडनैप कर रहा था। ये देखो कितना छोटा सा चोर है, ये हमारी बेबियों को किडनैप कर रहा था। चलो इसको पकड़ो, बेबियों को लेके चलो भाई ट्रक वापसी। चलो बेटो। वही बेबी, यहाँ पे बेबी की मम्मा को लिटाते हैं। ओ बेबी की मम्मा, क्या तुम ठीक हो। हाँ मैं ठीक हूँ। ओ हम बेबी को निकालते हैं अब। चलो भाई। ओ भाई, ओ बेबी रो रही है। ओ नो नो नो, बेबी रो मत बेबी, मैं तुम्हारी हेल्प करने आ गया हूँ, मैं बचा लूँगा तुम्हें। ओ बेबी, यस। चलो ये लो।
ये हमने बेबी को बचा लिया। वाह, देखो देखो देखो, बेबी रो रही है। ओहो भाई, लाओ झुनझुना, लाओ झुनझुना दो। बेबी ये लो झुनझुना ले लो तुम, शाबाश, चुप हो जाओ। ये लो, ये लो बेबी की मम्मा, इनको झुनझुना दे दो। ओके चलो ठीक है।